दोस्तों मेरी व्हाट्सएप पे आज मैसेज आया कि एक बिल्ली जिसके 4 बच्चे, जिसकी माँ मर चुकी है, जिसके बिल्ली के बच्चे चारों बुरी हालत में। चलो चलते हैं, चारों बच्चों को ढूंढकर उनका देखते हैं क्या है कैसे है। हमें एक बच्चा मिल गया, चलो देखते हैं। इसकी हालत देख सकते हो कितनी बेकार हो रही थी। इसके आँख देख सकते हो, आंखों पे जख्म था, ये काफ़ी अग्रेसिव हो चुका था। चलो देखते हो, ये काफ़ी अग्रेसिव हो चुका था। इसने देखो दोस्तों मेरे हाथ पे पंजा मार दिया, देखो ये काफ़ी ब्लड भी निकल रहा था। लेकिन दोस्तों हमारे मदद करना है, इन बच्चों की चारों को देखना है। चलो हम इन्हें कुछ खाने के लिए देते हैं, चॉकलेट देते हैं। सबसे पहले चॉकलेट बिल्लियों को बहुत पसंद होती है। अगर आपके यहाँ भी कोई पालतू बिल्ली या कुछ है तो उसे चॉकलेट खिलाए तो उन्हें काफ़ी अच्छा लगता है। चलो हम चॉकलेट दे के लगते हैं, लेकिन ये काफ़ी अग्रेसिव लग रहा है। हमने चॉकलेट दी, आप तो देख सकते हो कि चॉकलेट खाने के बाद ये कितनी शांत हो गई है। कितना मासूम सी बिल्ली है बेचारी, इनकी माँ मर गई है। आपके यहाँ अगर कोई ऐसी हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे वीडियो बनाकर सेंड कर सकते हो या बता सकते हो। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो और हमें सपोर्ट करते रहे। एक बिल्ली का बच्चा मिल गया था, 3 बिल्ली के बच्चे देखने और बाकी थे, वो कैसी हालत में हो गए। चलो इसे लेके चलते हैं। लो इस बिल्ली के बच्चे को आप पकड़ लो। आप दूसरे बिल्ली के बच्चे के पास चलते। आपका काफ़ी शुक्रिया, आपने जो हमें बताया। चलो चलते हैं, हम दूसरे बिल्ली के बच्चे को देखते हैं। और दूसरे बिल्ली का काफ़ी ढूंढने के बाद ये बच्चा मिल गया। इसकी हालत देख सकते हो दोस्तों कितनी ख़राब हो चुकी है, इसकी हालत देख सकते हो। चलो देखते हैं कैसी हालत है वो, देख सकते हो दोस्तों। ये काफ़ी सुस्त हो गया था, ऐसा लग रहा था इसने काफ़ी दिनों से खाना नहीं खाया। चलो इसे हम थोड़ा बहुत खाना देते हैं, देखते हैं खाता है। दोस्तों हमने इसे कभी खाना दिया मगर इस पर खाया नहीं जा रहा, ऐसा लग रहा है इसकी काफ़ी हालत ख़राब है। चलो देखते हैं दोस्तों, थोड़ा और देखते हैं, इसे चॉकलेट देकर देखते हैं। चलो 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 दोस्तों देख सकते हो काफ़ी हालत ख़राब हो चुकी है इसकी। अभी हमें बिल्ली के 2 बच्चे मिले हैं, अभी 2 बच्चे और बाकी है दोस्तों। इन बच्चों की माँ मर चुकी है, इन्हें काफ़ी टाइम से खाना नहीं मिला। चलो इसे भी थोड़ी चॉकलेट खिलाते हैं। ये देखो बिल्ली के कितने मासूम से बच्चे हैं, इनकी हालत देख सकते हो कितनी कंडीशन ख़राब है दोस्तों। चलो दोस्तों हमें 2 बिल्ली के बच्चे मिल चुके थे, अभी 2 बच्चे और बाकी थे, देखते हैं दोस्तों, ढूंढते हैं। चलो ये अभी काफ़ी ठीक सा महसूस हो रहा है इसे। चलो दोस्तों इसे आप देख सकते हो कितना मासूम सा बच्चा है, आप इसे भी रख लो। चलो चलते हैं, तीसरा बच्चा देखते हैं। चलो दोस्तों उसे ढूंढते हैं। आप इतने वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और इसे हमें सपोर्ट करते रहो। अगर आपके पास कोई ऐसी घटना घटती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो या वीडियो बनाकर सेंड कर सकते हो। ये हमारे पास 2 बिल्ली के बच्चे आ गए थे। चलो इसे भी बिठा देते हैं झूले पे। चलो ये दोस्त जिसने हमें वीडियो बनाकर सेंड करी थी, इसका काफ़ी शुक्रिया। और ये भी हमारा बहुत ज़्यादा साथ दे रहा है बिल्ली के बच्चों को ढूंढने में और उनकी सहायता करने में। दोस्तों आप अगर आपके पास से भी कोई ऐसा होता है, जंगली बिल्ली होती है, तो आप उसे खाना वगैरह मुहैया करा सकते हो, उनकी हेल्प कर सकते हो। बिल्ली के बच्चे या फिर कोई कुत्ते, गलियों के कुत्ते जो होते हैं, उनके लिए खाना की व्यवस्था कर सकते हो। हमें डीएम कर सकते हो, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो अगर कुछ ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम होती है। चलो दोस्तों अब चलते हैं तीसरे के पास। चलो चलते हैं, अभी उसने बताया कि उस तरफ है। चलो तीसरे को चलते हैं, काफ़ी पकड़ते हैं। ये बिल्ली के बच्चा अगर एग्रेसिव होता है तो पंजे मार देते हैं, इसलिए कोई नहीं पकड़ते। ये तीसरा बिल्ली का बच्चा मिल गया था। चलो ये किसका घर है, इसे खुलवाते हैं। टक टक, खोलना भाई। और चलो ये खुल गया था। चलो देखते, हमने पूछा ये बिल्ली का बच्चा आपके यहाँ पर है, ये कैसे, ये कह रहा था हमें कुछ पता नहीं। चलो हम इस बिल्ली के बच्चे को ले लेते हैं। देख सकते हो कितना मासूम, कितना छोटा सा बच्चा है। ये देख सकते हैं हमें ये 3 मिल चुके थे। चलो चलते हम इससे पूछते आपके यहाँ कैसे आया है बिल्ली का बच्चा। ओ इसका जवाब था पता नहीं कैसे आया था। चलो दोस्तों हमारा मिशन पूरा होने वाला है, 3 बिल्ली के बच्चे हमें मिल चुके थे। इसने हमें मैसेज करा था व्हाट्सएप पे और इसने हमारा काफ़ी साथ दिया। चारों बिल्ली के बच्चे हमें मिल चुके थे, आप देख सकते हो कितने प्यारे हैं बिल्ली के बच्चे। अगर किसी को बिल्ली के बच्चे चाहिए तो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अगर इनकी आपको हेल्प करनी हो तो आप जब भी मैसेज कर सकते हैं। वीडियो को आप लाइक शेयर करें
और कमेंट करके बताएं कि हमारा काम आपको कैसा लगा और ये बिल्ली के बच्चे कैसे हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलो टाइम आ गया था, तब के लिए अलविदा।